बाहर साइड में होने लगी बारिश और मैं आ गया टेंट के अंदर। और ऐसा हो मौसम और चाय पकड़ी ना हो। तो भी कुछ खाने पीने के लिए बनाना पड़ेगा, अंदर ही साइड में ही बनाना पड़ेगा। तो अब ये देखिए क्या पकौड़ी बनी है। चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप लोग का मेरी एक और नई कैंपिंग वीडियो में। और आज की होने वाली है रेन कैंपिंग। और आज तक कभी मैंने रेन कैंपिंग नहीं की और ये मेरी होने वाली पहली रेन कैंपिंग। तो अभी वह बारिश से होने वाली है शुरू और ये अभी बारिश के हल्के फुल्के पड़ने लगी चीटें। तो अब मैं कर देता हूँ फटाफट से टेंट पिच। नहीं तो अगर बारिश अगर हो जाएगी तो तेज फिर टेंट पिच करने में दिक्कत हो जाएगी थोड़ी। तो मैं कर देता हूँ फटाफट से टेंट पिच। अभी बारिश हो चुकी है शुरू और अभी मैंने खाली टेंट ही किया था पिच। एक तो अभी मतलब रेन कैंपिंग के लिए इसके ऊपर से पाल नहीं है ना अपने पास अभी वो, लेकिन रेन कैंपिंग का सामान नहीं है अभी। जो भी कुछ खाने पीने के लिए बनाना पड़ेगा अंदर ही साइड में ही बनाना पड़ेगा, क्योंकि वो बाहर तो मतलब नहीं हो पाएगा। तो अभी बारिश हो गई है कम। एक तो अभी क्या हुआ कि तेज चलने लगी थी हवा और फिर बारिश भी हो रही थी, इसलिए मैं थोड़ी देर टेंट के अंदर आ गया था। अभी भी क्या है ना, हवा तो अभी भी है, अभी भी हवा तो चली रही है तेज। तो अभी मैं एक काम करता हूँ, मैं बना लेता हूँ चाय और आलू प्याज की पकौड़ी। आज बनाऊंगा आलू प्याज की पकौड़ी।
ऐसा मौसम हो बारिश का और पकौड़ी ना खाएं तो मज़ा ही नहीं आता है। ऐसे मौसम में तो पकौड़ी में ही मज़ा आता है, चाय और पकौड़ी। तो अभी मैं एक काम करता हूँ, यहाँ साइड में बाहर साइड में प्याज काट देता हूँ। अगर ये ज़्यादा तेज़ चलेगी हवा तो फिर मैं अंदर बना लूँगा, क्योंकि हवा की वजह से गैस इधर उधर उड़ जाएगी। थोड़ी देर बारिश रुकी थी और अभी फिर से आने लगी। स्पीड से नहीं आ रही क्या मेरे, तब तक प्याज और आलू पकड़ देंगे पकौड़ी के लिए, फिर पकौड़ी बना दूँगा अंदर। इससे होगी तेज़ होगी ये बारिश। अब मेरे को लगता है कि अब पकौड़ी अंदर ही बनानी पड़ेगी और प्याज आज भी अंदर ही काटनी पड़ेगी। ये तब तक प्याज आज हो जाए तो बारिश होगी तेज। अभी सामान तो बचा अंदर ही काटता हूँ। तो अभी बाहर साइड में होने लगी बारिश और मैं आ गया टेंट के अंदर, और इस साइड में भी पूरा पैक कर दिया, पानी तो अंदर नहीं आएगा। और टेंट के अंदर ही बनाता हूँ मैं चाय और पकौड़ी। ऐसा हो मौसम और चाय पकौड़ी ना हो। ऐसे मौसम में तो चाय पकौड़ी में ही मज़ा आता है। और ये अपने हो चुके हैं पकौड़ी के लिए प्याज और आलू की कटिंग। में हो चुकी है बारिश कम, और मैं अब ये बनाता हूँ चाय और पकौड़ी बाहर ही बनाता हूँ, क्योंकि बाहर एकदम खुले खुले में अच्छा भी लगता है और खुले खुले में जल्दी भी बन जाएगा। और क्योंकि टेंट के अंदर बनाऊंगा तो गैस भी बन जाएगी, क्योंकि पूरा किया है मैंने पैक। अगर मैं इसको पूरा आगे से थोड़ा खोल दूँ तो फिर नहीं, तो फिर पानी भी अंदर आ जाएगा। तो इससे अच्छा तो बना लेता हूँ बाहर ही, क्योंकि अभी से बाहर साइड में होगी बारिश चालू। तो अभी एक काम करता हूँ, अंदर ही बनाया था, नहीं तो अंदर बार करते कब टाइम हो गया करके मालूम ही नहीं पड़ेगा। अपना बेसन, मैं वहीं से डाल के लाया था नमक मिर्ची और चाट मसाला जो भी इसमें पड़ता है। एक तो मैंने क्या है कि आज तक कभी रेन कैंपिंग की ही नहीं है, तो अभी मेरे को ज़्यादा रेन कैंपिंग के बारे में मालूम नहीं है, एक्सपीरियंस ही नहीं है ना। और एक क्या है कि ये अपने पास सामान भी नहीं है रेन कैंपिंग का। अगर बाहर साइड में, इसके बाहर साइड में पूरे एरिया में टेंट वो लगा देता पाल टाइप में, मतलब ना पन्नी, तो पन्नी अभी है नहीं अपने पास। साइड का कैसा हुआ है सीन, वो तो आ ही रही है, बारिश तो लगातार आ ही रही है।
एक तो यहाँ से क्या हो जा रहा है कि उसके बारिश के थोड़े बहुत अंदर को आ जा रहे हैं ना चीटे। हल्का सा इस साइड से खोल देता हूँ ताकि हल्की सी हवा निकलती रही, नहीं तो इसके तेल के अंदर गैस टाइप में बन जाएगी। तो अभी ये अपना तेल हो चुका है थोड़ा थोड़ा गर्म। अब इसमें डाल को देते हैं पकौड़ी। तो अभी मैंने इसको बंद किया था तो अंदर गैस बन जा रही थी तेल की, इसलिए अब इसको मतलब ना वो करना पड़ा खोलना। एक तो ये वाले टेंट में विंडो नहीं है, ये वाला टेंट अच्छा है, वाले टेंट में एक चीज़ की कमी की विंडो नहीं है। और ये अपनी पकौड़ी तो बन चुकी है। अब बनाता हूँ मैं चाय, चाय पकौड़ी। ऐसे मौसम में क्या ही मज़ा आता है चाय पकौड़ी का। वो तो ठीक हुआ रेन ज़्यादा नहीं हुई, मतलब नॉर्मली हल्के फुल्के चीटे पड़ रहे हैं। अगर रेन अगर ज़्यादा होती तो मेरे को हो जाती दिक्कत। तो अब ये देखिए क्या पकौड़ी बनी है, एकदम क्रंची। बस अब ये बन चुकी है पकौड़ी। अब मैं इनको निकाल देता हूँ और फिर बनाता हूँ चाय। पकौड़ी तो बन चुकी है। ये देखिए अपनी कितने की क्रिस्पी पकौड़ी बन चुकी हैं, एकदम क्रंची। एक पीस पकौड़ी टेंट के बाहर आके खा के चेक करते हैं। वाह यार। और यह भी फिर पीछे होगी बारिश तेज। खैर अब बारिश तेज भी हो जाएगी तो चलेगा, क्योंकि चाय अंदर आराम से बन जाएगी, क्योंकि चाय पे गैस नहीं बनेगी। हर साइड में बारिश फिर से होगी तेज, और यह आप लोग टेंट के भी ऊपर बारिश पड़ रही है, आवाज़ सुनी होंगी। तो अभी मैं कर देता हूँ फटाफट से चाय, नहीं तो फिर पकौड़ी अभी गर्म है, अगर लेट हो जाएगी तो फिर पकौड़ी खाने में चाय पकौड़ी मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि पकौड़ी भी होनी चाहिए गरम गरम। बस ये पानी इतना सा ही डालते हैं, इतना पानी पी लेते हैं बस। लेकिन एक बात है, पकौड़ी अच्छी बनी है, एकदम वो बनी है क्रंची। इसमें डाल दे चाय पत्ती और दूध। वाह क्या बाहर हो रही है बारिश, हाँ, और अंदर बन रही है चाय पकौड़ी। ऊपर पड़ जाए पाल और बाहर साइड में खाने का सेटअप हो जाए तो बड़ा मज़ा आ जाए। एक तो टेंट का साइज ज़्यादा बड़ा नहीं है। यार क्या बारिश हो रही है बाहर, हाँ। एक बार मैं खोलता हूँ यार बाहर तो देखता हूँ। ये तो ना अंदर आ जा रहा है पानी, क्योंकि इसके आगे साइड से है नहीं कुछ सपोर्ट लगाने के लिए, और इसमें लगा देते हैं ढक्कन ताकि चाय बन जाएगी बहुत जल्दी। और ये अपनी चाय भी उमलने लग गई, और अब डाल वो देते हैं इसमें दूध। ये और यार एक ये सामने में रखी है पकौड़ी, आधी तो मैंने चाय बनने से पहले ही खा दी। लेकिन एक बात तो है, गैस से देखने की है छोटी,
और यार भाई साहब मतलब क्या ही स्पीड से चल रही है। अभी दूर दादा भी चाय उमलने लग गई। बस इसमें ना मतलब ना थोड़ा और हुआ जाए माल तक एक पीस पकड़ी और खा लेता हूँ। और अभी ये अपनी चाय भी बन के तैयार होगी। गैस तो क्या ही जलती है फास्ट एकदम। तो भैया अब कर देते हैं गैस को बंद और अब डाल लेते हैं चाय। कर लेते हैं चाय पकौड़ी। गर्मा गर्म चाय। तो चलिए शुरू करते हैं। एक तो आज बारिश हो रही है और अभी हमारे पहाड़ों में विंटर का समय रहता ही है। और फिर थोड़ी सी भी बारिश होने में मतलब एकदम ही टेम्परेचर आता है 3-4 के आसपास। थोड़ी देर बाद मेरे को बनाना है खाना भी। अब खाना अंदर तो बनना मुश्किल ही है। देखता नहीं तो बाहर जलाऊंगा आग। आग पे बनाऊंगा क्योंकि बाहर चल रही हवा। आग ज़्यादा भी नहीं उड़ेगी, आग पे वो बन भी जाएगा। योगी थी अभी तो बारिश रुक गई है। ये मतलब घूमने के लिए क्या मतलब मैं इसलिए गया हूँ ताकि कोई ना कोई जंगली जानवर दिखे करके। और क्योंकि बारिश के मौसम में ज़्यादा दिखाई देते हैं हिरन। भी अपने को यहाँ को तो कोई दिखाई नहीं दे रहा जानवर। और अब और अब मेरे को बनाना है खाना क्योंकि शाम भी हो चुकी है। ये मतलब आज अभी तक मैंने दोपहर का खाना नहीं खा रखा है। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि मैं जला दूँ आग। और लेकिन सारी लकड़ियाँ हो चुकी हैं गीली। अभी क्योंकि आग इसलिए भी जला दे सोच रहा हूँ कि जो जो भी मैं खाना बनाऊँ दाल चावल और आग पे ही बनाऊँ। और पर हो रही सारी लकड़ियाँ गीली। पर एक बार ट्राई करता हूँ क्या पता आग जल जाए। तो अभी बारिश भी हो चुकी है कम और अब मैं बना देता हूँ खाना। और आज बनेगा खाने में दाल चावल। और अभी फिर से थोड़ी थोड़ी बारिश और स्टार्ट होने लगी। और मैं दाल तो ऑलरेडी बॉईल करके लाया हूँ और यहाँ पर तो खाली दाल को करूँगा फ्राई। ये मतलब प्योर तेल ही तेल नहीं है। और ये घी इसमें थोड़ा बहुत डाला है, घी भी डाला है आधा तेल। और ये अपने हो चुके हैं प्याज ब्राउन। और अब इसमें डाल देते हैं टमाटर। और मैं तब तक डाल देता हूँ चावल को पानी में। चावल भी अगर बॉईल हो तो दाल चावल बनने में टाइम नहीं लगता है।
और अगर दाल में पड़ा होगी तो दाल का टेस्ट ही कुछ मजा आता है। माड़। और ये अपनी दाल तो बन चुकी है। अब मैं चावल को भी ऑन द स्पॉट रख ही देता हूँ। और एक अभी सामने से आने लग गया कोयरा। और ये अभी अपने चावल होने लग गए बॉयल, अभी हो जाएंगे 5-7 मिनट में। ये देखो क्या चावल बने हैं। हाँ, एकदम खिले खिले। दाल को भी थोड़ा कर लेता हूँ गरम। तो अभी अपना खाना तो बन चुका है, दाल भी चावल भी। अब खा लेता हूँ खाना। एकदम ऊपर खिले खिले। और ये दाल देखिए, और मेरे को लग रही है भयंकर भूख। और आज तक मैंने कभी कैंपिंग में दाल चावल नहीं बनाया था, पहली बार बना रखा है। पीना तो हो चुका है, और अभी ये फिर से आने लगी बारिश। और अब मेरे को करना है सामान पैक, क्योंकि अभी 1 घंटे बाद हो जाएगा अंधेरा। और अंधेरा हो जाएगा तो मेरे पास और उसके लिए कुछ साधन नहीं है। लाइट है, टॉर्च वॉर्च कुछ है नहीं आज, क्योंकि मैं आया था खाली रेन कैंपिंग में, वो भी डे कैंपिंग में। तो अभी ये देखिए फिर से आने लगी बारिश। और अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट तो ज़रूर करें कि इससे अगली वीडियो कैसी बनाऊं। और आप लोग को ये वाली वीडियो मतलब कैसी लगी। तो फिर से आ गई बारिश। वो भी मैं कर देता हूँ फटाफट से सामान पैक, और आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में बहुत जल्दी, क्योंकि बारिश अब होने लगी तेज़। मैं कैसे भी करके यहाँ से, जो मेरी बाइक है, कम से कम मतलब 700-800 मीटर ऊपर है, और अभी मेरे को उतना पैदल भी चलना है। तो ठीक है, फिर आप लोगों से मिलते हैं अगली वीडियो में।